हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू डे के हेल्थ टिप्स। दोस्तों, खांसी का मौसम यानी सर्दियों का मौसम शुरू हो गया है। दोस्तों, इस मौसम में कफ बहुत ज़्यादा बढ़ता है। सभी को खांसी सर्दी की समस्या हो जाती है। इस मौसम में श्वास, अस्थमा, दमा के मरीज़ बहुत परेशान रहते हैं। तो दोस्तों, आज हम खांसी और दमा, अस्थमा को दूर करने के लिए बहुत ही सरल आसान नुस्खा बताएंगे, जिसके प्रयोग से आप घर बैठे इस नुस्खे को बना करके सेवन करने से आपकी पुरानी से पुरानी खांसी, भयंकर से भयंकर खांसी, श्वास, दमा, अस्थमा पूरी तरह से जड़ से ठीक हो जाएगा। इसका प्रयोग करके आप इस बीमारी से छुटकारा पा सकते हैं। खांसी, किसी भी प्रकार की खांसी हो, कफ वाली खांसी हो या फिर सूखी खांसी हो, बस इसको सुबह मात्र एक बार प्रयोग करने से आपकी खांसी, सांस फूलने की समस्या पूरी तरह से ठीक हो जाती है। तो दोस्तों, बढ़ते हैं हम नुस्खे की तरफ। दोस्तों, इसमें आपको लेना है काली मिर्च, सौंठ और छोटी पीपल। इन तीनों को आपको लेना है 50 ग्राम, यानी बराबर मात्रा में इसको ले लेना है और अच्छी प्रकार से कूट पीस करके बारीक पाउडर यानी चूरन बना लेना है। सभी को आपस में मिक्स कर लेना है। अब आपको लेना है 100 ग्राम गुड़। इसको अच्छी प्रकार से उबाल लेना है, किसी कटोरी में या बर्तन में रख करके। अच्छी तरह से जब गुड़ पेस्ट की तरह हो जाए, तब यह औषधि जो आपने बना करके रखी है, इस गुड़ में मिक्स करके अच्छी प्रकार से मिक्स करना है। आपकी औषधि बन करके तैयार है। आपको 1 चम्मच सुबह खाली पेट गुनगुने पानी के साथ सेवन करेंगे तो देखेंगे आपकी खांसी की समस्या 2 से 4 दिनों में ही पूरी तरह से ठीक हो जाती है। अस्थमा के मरीजों, दमा के मरीजों के लिए कुछ दिन नियमित प्रयोग करने से, कुछ दिनों तक लगातार सेवन करने से खांसी, श्वास, दमा की समस्या ठीक हो जाती है। तो दोस्तों, जानकारी यदि अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें।